ये गला हमने कटिंग कर लिया है अब हम इसको इसत्री के साथ पेस्ट करेंगे अब हमने इसको पेस्ट कर लिया है इसके बाद हमने साइडों से थोड़ा थोड़ा कपड़ा कटिंग कर देना है ये हमने एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करके इधर से इसको कट लगा दिए हैं दोनों तरफ से हमने कट्स लगाए हैं ताकि हम इजी हो के यहाँ से सिलाई लगा सकें अब हमने इस सब को कपड़ा ऐसे रख के यहाँ से लेकर यहाँ तक सिलाई लगा देनी है ये हमने इसके साइडों से सिलाई लगा दी है अब हमने इसको बिल्कुल इसके बराबर रखा रख कर इसके दरमियान में एक टक लगा देना है कुछ इस तरह से हमने इस गले की कटिंग कर ली है यहाँ पे छोटे छोटे कट्स के निशान लगा देने हैं कट्स के निशान लगाने के बाद अब हम इसको दूसरी साइड पे पलट देंगे इसको अच्छी तरह से हमने प्रेस कर लिया है अब हमने इसको उल्टा करके किनारे किनारे पे सिलाई लगा देनी है अब हमने साइडों से सिलाई लगा दी है अब इसको सीधा करके कुछ इस तरह से हमारा गला आ जाएगा अब हमने फ्रंट वाले पल्ले पे बैक वाला पल्ला रख के कुछ इस तरह से हाफ हाफ इंच की सिलाइया लगा देनी है दोनों साइड से यहाँ से हमने हाफ हाफ इंच तीरे की सिलाइयाँ लगा देनी है बैक साइड के पल्ले की हमने कुछ इस तरह से कटिंग कर ली है और इसके लिए हमने पट्टी भी कट कट कर ली है कुछ इस तरह से रख के अटैच कर देंगे इस पट्टी को कुछ इस तरह से हमने रख के सिलाई लगाते आना है यहाँ तक हमारा थोड़ा थोड़ा कपड़ा छोड़ के हमने साइडों से सिलाई लगाते आना है यहाँ तक सिलाई लगा कर इसके राउंड राउंड में सिलाई लगाते आना है फिर हमने यहाँ से सीधी सिलाई लगाकर तीरे की सिलाई के साथ मिला देना है अब हमने इस पे भी छोटे छोटे कट्स के निशान लगा देने हैं अब हमने इसको सीधा कर लेना है सीधा करने के बाद अब हमने यहां से सिलाई स्टार्ट करनी है यह किनारे किनारे पे लगानी है इधर से बिल्कुल हमारा कपड़ा बराबर हो ऐसे बिल्कुल स्ट्रेट लाकर यहाँ पर आकर हमने इस कपड़े को सीधा कर लेना है स्ट्रेट सिलाई लगा देनी है और इधर से डबल कर देनी है कुछ इस तरह से हमारी सिलाई लग जाएगी अब हमने